हेलो फ्रेंड्स और स्वागतम दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल विशेष क्लिनिक में। दोस्तों आज हम बात करेंगे कफ के बारे में। कफ यानी खांसी के बारे में। दोस्तों ये कफ जो होती है ये गले तथा लंग्स में इन्फेक्शन होने के कारण उत्पन्न होती है तथा ये कोई अपने आप में कोई डिजीज नहीं है, दूसरे की डिजीज के सिम्टम होते हैं। अगर हम इसके कारण की बात करें किस कारण से उत्पन्न हो जाती है तथा ये खराब गले की वजह से भी उत्पन्न हो जाती है तथा गिल्ट में सूजन की वजह से भी उत्पन्न हो जाती है तथा एक काली खांसी, कोकर खांसी, एलर्जी की वजह से, दमा की वजह से तथा ट्यूबरकुलोसिस की वजह से, जिसे हम टीबी बोलते हैं। अगर हम इसके टाइप की बात करें कितने प्रकार की होती है, ये आमतौर पर 3 प्रकार की होती है। ड्राई कफ, मोइस्ट कफ और होपिंग कफ। मतलब कि कोई ये सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी और काली खांसी जो कि दौरे के रूप में आती है। अगर हम ड्राई कफ की बात करें यानी सूखी खांसी की बात करें तो इसमें आप ज्यादा से ज्यादा गर्म वस्तुओं का इस्तेमाल करें तथा खांसते वक्त काफी पेन होता है, खांसी बार बार उत्पन्न होती है तथा इसमें खांसते वक्त साई साई की आवाज सुनाई देती है। अगर हम मोइस्ट कफ की बात करें, मोइस्ट कफ में स्पेटम अधिक मात्रा में तथा आराम से निकल जाता है तथा थर्ड नंबर पर हम ओपिंग कफ की बात करें। जो होपिंग कफ होती है ये एक इन्फेक्शन डिजीज होती है, कम्युनिकेबल होती है तथा इसमें खांसते वक्त कफ आता है तथा इसमें सांस लेते वक्त होप की वॉइस सुनाई देती है। अगर हाँ, पेशेंट को गर्म पानी का सेवन करना चाहिए, पेशेंट को नो स्मोकिंग तथा नो अल्कोहलिज्म बंद करना चाहिए तथा इसमें पेशेंट को न्यूट्रिशन रिच डाइट लेनी चाहिए। अगर हम इनके ट्रीटमेंट की बात करें, पहले हम ड्राई कफ की बात करते हैं। इसमें आप एस्कोरिल डी सिरप ले सकते हैं। इसके अंदर डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन, हाइड्रोब्रोमाइड तथा फेनिराफेराइन हाइड्रोक्लोराइड तथा इसमें फेनरामाइड मिलेट होता है। इसे आप 1 चम्मच सुबह दोपहर शाम ले सकते हैं तथा हम दूसरी सिरप की बात करें, आप सिरप ग्राइलिंगटस ले सकते हैं अथवा ग्राइलिंगटस एल ले सकते हैं। इसको भी आप सुबह दोपहर शाम तीनों टाइम 1-1 चम्मच ले सकते हैं। अगर हम मोइस्ट कफ की बात करें यानी गीली खांसी की बात करें तो इसमें आप सिर्फ ग्राइलिंगटस बीएम ले सकते हैं अथवा ग्राइलिंगटस टेबलेट भी आती है, आप उसको भी ले सकते हैं अथवा आप इसमें चेस्टोन प्लस सिरप भी ले सकते हैं। तथा हम होपिंग कफ की बात करें तो इसमें आप कोडिन सिरप ले सकते हैं तथा अगर हम इसमें एंटीबायोटिक की बात करें तो एंटीबायोटिक में आप एरिथ्रोमाइसिन 500 mg बीडी ले सकते हैं तथा अमोक्सिसिलिन 500 mg बीडी ले सकते हैं तथा एरिथ्रोमाइसिन भी आप इसको सुबह शाम ले सकते हैं। अगर कोल्ड यानी सर्दी, जुकाम, बुखार या फिर बॉडी एच हो जाए तो इसमें आप टैबलेट सोल्विनकोल टैबलेट ले सकते हैं। इसमें पैरासीटामोल 500 mg तथा फेनिराफेराइन हाइड्रोक्लोराइड तथा क्लोरफेनामाइन 2 mg होता है। इसे आप सुबह शाम यानी बीडी दे सकते हैं। अगर कफ सीवियर हो जाए या कंट्रोल नहीं हो तो आप इंजेक्शन मोनोसेफ यानी सेफ्ट्रिक्सोन सिरामाक से बीडी दे सकते हैं, यानी सुबह शाम उस इंजेक्शन को लगाया जा सकता है तथा इससे भी उस पेशेंट को आराम ना हो तो कुछ इन्वेस्टिगेशन करवानी चाहिए। दोस्तों अगर वीडियो जरा सी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूं आपको अगले वीडियो में। जय हिंद।